बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट आगामी 24 घंटा मध्य कालबैशाखी जनित झड़ वर्षार संभावना एसबू जिला को सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मान को वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करा सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिथांतु। तेबे राज्य में बड़ वर्षार संभावना थिबा बेले आगामी 24 घंटा मध्य उपकूल और पश्चिम ओडिशार 18टी जिले में भयंकर कालबैशाखी जनित झड़ वर्षार संभावना रही। भारतीय पाणीपाग विभाग भुवनेश्वर स्थित आंचलिक केन्द्र एने आज जहाँकि अपराह एक सतर्क सूचना जारी करिछि। संप्रति राज्य में मौसुमी प्रभाव दुर्बल स्थिति रही तेणु राज्य में मौसुमी वर्षार संभावना नहीं। तेबे मौसुमी ट्रफ लाइन समुद्र पतन में हिमालय पाददेश में प्रभावित होउछि। एपरि स्थिति में राज्य में बड़ वर्षार संभावना थिबा बेले ओडिशार किछि जिले में कालबैशाखी जनित झड़ बात्यार संभावना अछि बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विभाग अनुमान करिछि। हेले राज्य में वर्षार परिमाण आसंता अगस्ट 23 और 24 तारिख ठारू आहुरी बढ़ियो बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु कहुଯାଇଛି। जारी सतर्क सूचना अनुसार आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर 18टी जिले में कालबैशाखी जनित झड़ वर्षार संभावना रही। यह समय मध्य राज्यर बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयगढ़ गंजाम गजपति सुंदरगढ़ देवगढ़ केन्दुझर मयूरभंज अनुगुल ढेंकानाल और कंधमाल प्रभृति 18टी जिलार गोटे दुईटी स्थान में कालबैशाखी जनित झड़ वर्षा और वज्रपातर संभावना रही। यह दृष्टि रखी यह समस्त जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि ट्विन सिटी अंचल में अपराह्न विलंबित संध्या मध्य वज्रपात सह असराए 2 असराए हाल्कारु मध्यम धरणर वर्षा हेबार संभावना रही बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु जारी एक सतर्क सूचना कहुଯାଇଛି।